ये टायर मैंने 4 दिन पहले अपने एक्टिवा में लगाया था और इसके साथ क्या हो रहा है मैं आपको शुरू से बताता हूँ। 4 दिन पहले मैंने एक्टिवा में ये MRF का टायर लगवाया था 1600 रुपये का, और एक मोटी सी काटी ऐसी जगह पर इसमें अंदर गई कि नॉर्मल पंचर से वो ठीक नहीं हो रही थी। तब मैंने डिसाइड किया कि इसमें मशरूम पंचर बनवाता हूँ, जो कि अंदर से लगता है और वो ज़्यादा टिकाऊ होता और लीक भी उससे नहीं होता है। ये रहा वो मशरूम पंचर और इसकी कॉस्ट 200 रुपये आती है।